رب والسلام على بعد بالله من अलहमदिल्ल रबालमीन वसलाम सईदसिनबाद फ़ाआज़िल्लमिनई तरजीम बसमी अलहमदल तर्ज़ुलूम का ये सिलसिला जारी है और आज इसका सत्ताईसवां सिलसिला है जैसा कि पिछले दर्स में हमने महरम औरतों से मुतालिक गुफ्तु आपके गोश गुज़ार की थी कि वो औरतें कि जिनको अल्लाह ताला ने हराम किया है यानी जो औरतें मर्द पर हराम हैं यानी उनसे हमेशा के लिए निकाह नहीं हो सकता तो ऐसी औरतों का ज़िक्र कुरान करीम में अल्लाह ताला ने त अल्फ़ाज़ में किया और शराः नसा की आयत नंबर 22 और 23, 24 और इसी तरह शराह बकरा की आयत नंबर 221 में इसका तफसीली बयान मौजूद है टोटल नौ जिक्र किए थे यानी जिन में से तीन की तफसील बयान हुई थी कि पहला जो है वो नसब से जो औरत हराम होती है वो सात किस्म की औरतें हैं जिनमें माँ बेटी बहन पुपी खाला भतीजी भांजी ये सात किस्म की औरतें नसब से हराम होती हैं और दूसरे नंबर पर बयान किया था कि ससुराली रिश्ते की वजह से कुछ औरतें हराम हो जाती हैं जैसे सास ऐसे ही बीवी की नानी और उसके यानी बीवी का जो बाप है उसकी कोई और बीवी हो जो उसकी बीवी की माँ ना हो लेकिन उसके बाप की बीवी हो तो इस तरह यानी जो उसकी सुतीली सास कहलाएगी एक तरह से तो यूँ ये औरतें ससुराली रिश्ते की वजह से इस पर यानी जो इसके निकाँह में है तो उस मर्द पर ये हराम हो जाती हैं और तीसरे नंबर पर जो है वो बयान किया था जमा अल महारिम यानी दो औरतों को एक साथ निकाह में जमा करना ऐसी दो औरतें कि जिन में से एक को मर्द फ़र्ज करें और उन दोनों का यूँ आपस में निकाह हराम हो जैसे दो मिसालें मैंने उसकी जिक्र की थी कि जैसे अगर एक भतीजी है और एक उसकी पोपी है तो अगर भतीजी की जगह लड़का होता तो ये भतीजा कहलाता और भतीजे का और पोपी का निकाह नहीं हो सकता ऐसे ही जो है वो दूसरी मिसाल के भांजा और खाला है तो अगर जो है वो भांजे की जगह भांजा जो है वो खाला खला के साथ जो है वो उसका निका नहीं हो सकता तो इसी तरह अगर भांजे की जगह भांजी हो तो इस तरह एक ही वक्त में कोई मर्द अपने निकाह में भांजी हो और उसी की खाला को अपने निकाह में नहीं ले सकता ऐसे ही दो बहनें के दो में से जो है वो अगर एक लड़का हो तो भाई बहन हो जाएंगे तो भाई बहन का आपस में निका नहीं हो सकता तो इस तरह दो बहनों को भी अपने निकाह में जमा करना हराम है यानी एक वक्त में होते हुए एक निकाह में है मौजूद तो दूसरी को फिर वो साथ में निकाह में जमा नहीं कर सकता ये उस पर हराम है ये तीन जो है वो ज़िक्र कर दिए गए थे चौथे नंबर पर जो हरमत साबित होती है वो है हरमत बिल मिल्क यानी अगर औरत के मिल्कियत में कोई आदमी है जैसे पहले के दौर में ग़ुलाम हुआ करते थे तो जो औरत है वो अपने ग़ुलाम से निकाह नहीं कर सकती तो इस वजह से जो है वो ग़ुलाम पर उसकी मालिकन उसकी मालिका जिसका वो जिस्मानी जिसकी जो है वो मालिक मालिका हो उसकी तो गुलाम पर उसकी मालिकन जो जिस्मानी तौर तो पर जिसका वो ग़ुलाम है तो इस तरह वो उससे निकाह नहीं कर सकता हाँ अगर उसको आज़ाद कर देती है वो औरत तो आज़ाद है मेरी तरफ़ से और ये अब की बात नहीं हो रही ये उस दौर जहालत की यानी जब पहले जो इंसानों को ग़ुलाम बनाया जाया करता था औरतों को जो है वो लॉन्डी कनीज बंदी बनाया जाया करता था यानी बाकायदा इंसानों को बेचा जाया करता था ख़रीदा जाया करता था तो ख़रीदना बेचना पहले जो है वो इंसानों का ये बाकायदा कारोबार था और अब जो है वो किसी भी इंसान को बेचना या इंसान की कोई चीज़ बेचना जैसा कि हमने पिछले किसी दर्स में भी जिक्र किया था जैसे आजकल इंसानी बाल फरोख्त किए जाते हैं तो इन बालों की ख़रीदो फरोख्त भी नाजायज़ है तो इंसानी अज़ा की ख़रीदो फरोख्त नहीं हो सकती कि कोई इंसान का जो है वो जिस तरह आजकल माजल्ला कोई अपना गुर्दा निकाल कर बेच दे या कोई अपनी आँखें निकाल दे और यूँ कहे कि इसके बदले मुझे कुछ पैसे मिल जाएं तो इस तरह बेचना जो है वो ख़रीदना इंसानी उज्व का जायज़ नहीं है तो इसी तरह पूरा इंसान भी पहले के दौर में ख़रीदा बेचा जाता था लेकिन अब जो है वो तमाम इंसान आज़ाद हैं और किसी भी इंसान की ख़रीदो फरोख्त करना नाजायज़ हराम है तो इस तरह अगर औरत की मिलकियत में कोई आदमी हो तो यूं औरत पर वो ग़ुला हराम है ऐसे ही जो मालिक हो अपनी बांदी का औरत का जैसे पहले कनीज़ें होती थी तो ऐसी सूरत में ये भी उस बांदी से पहले अगर इसके निकाह में कोई औरत मौजूद है तो उससे निकाह ये नहीं कर सकता ये बांदी जो है वो शर्य अतबार से पहले दौर में ये होता था कि औरत पहले से कोई निकाह में है और कोई आज़ाद औरत इसके निकाह में है तो अब चूँकि इसके निकाह में आज़ाद औरत है तो ये किसी बांदी को अपने निकाह में नहीं ले सकता हाँ उसको आज़ाद कर दे आज़ाद करके फिर उसको अपने निकाह में इस तरह मर्द एक साथ जो है वो दो औरतों को तीन औरतों को चार औरतों को रख सकता है लेकिन बाी कनीज़ लौंडी जो औरत इसकी कनीज़ हो जिसका ये मालिक हो जिस्मानी तौर पर यानी पहले के दौर में जिस तरह खरीदो फरोख्त हुआ करती थी तो इस तरह जो है वो आज़ाद औरत के निका में होते हुए कोई आदमी अपनी ही कनीज़ से निकाह नहीं कर सकता तो ये जो है ये भी हरमत का एक सबब है मिल्कियत तो ये चार सबब बयान हो गए अच्छा आप ये सोचेंगे ये कि अब ये जो ख़रीदने बेचने या इंसानों के कनीज़ मालिक ग़ुलाम ये क्यों बयान किया जा रहा है याद रखिए कि उलमा ने लिखा है कि किरब क़्यामत एक दौर फिर ऐसा आएगा कि जब जो है वो इंसानों की इसी तरह से ख़रीदो फरोख्त तो हुआ करेगी यानी ग़ुलामों का दौर भी कनीज़ों का दौर भी एक वक्त होगा आएगा और उसके अहकाम चूँकि दीन इस्लाम में बयान किए गए हैं कुरान करीम में भी वाजल अल्फाज में ग़ुलामों का भी जिक्र है कनीज़ों का भी जिक्र है बाकायदा उनके पर्दे के अहकाम भी हैं उन के निकाह के अहकाम भी हैं उनके तलाक़ के अहकाम भी हैं वगैरह वगैरह और अहादीस में भी हैं उनके तफसली अहकाम मौजूद हैं उनकी इबादत का तरीक़ा क्या होगा उनके ऊपर जो है वो अगर कोई कफ़ारा लाजिम होता है तो वो किस तरह अदा करेंगे या उनके ऊपर कोई सज़ा इस्लामी सज़ा वारद होती है तो वो किस तरह होगा तलाक़ का मामला उनका किस तरह से होगा उनकी गवाही का मामला किस तरह से होगा तो तमाम अहकाम यानी ग़लामों के कनीज़ों के दीन इस्लाम में बयान किए गए हैं इस वजह से जो है ये अहकाम चलते चले आ रहे हैं और इस पर जो है है वो तफसील किताबों के अंदर लिखी है तो ये मुख्तसर सा मैंने जिक्र कर दिया कि हुरमत बिल्कुल मिल्क, की वजह से भी औरत मर्द पर हराम होती है यानी कि वो उस पर उसको निकाह में नहीं ले सकता वैसे चूंकि बंदी से जो है वो उसके लिए मुखार जायज़ थी पहले दौर में और अब जो है ये सब मना है पाँचवें नंबर पर जो हरमत साबित होती है वह है हरमत शर्क की वजह से भी औरत मर्द पर हराम है जैसे मुसलमान का निकाह किसी मजूसी औरत से मजूसी औरत कौन जो आग की पूजा करती हो तो ऐसे लोग जो आग को पूजते हैं अब भी जो है वो आ, मजूसी लोग ये सदर की जानब जो है वो मेरे ख़्याल से कोई इस तरह के, उसको क्या कहते हैं उनको पारसी पारसी ना पारसी लोग जो है वो मौजूद हैं और वो सुना है कि आग की इबादत करते हैं आग को पूजते हैं तो बहरहाल ये शिरक है और शिरक करने वाली औरत मुसलमान मर्द पर हराम है ऐसे ही कोई बुत परस्त करती हो जैसे अभी बुतों को पूजते हैं हिंदू तो अब ये इस तरह ये जो मुशरिका औरत है ये मुशरिका औरत मुसलमान के निकामे में नहीं आ सकती ऐसे ही कोई अगर सूरज को पूजता है सितारा पूजने वाली औरत है तो वो औरत भी चाहे वो औरत आज़ाद हो बांदी हो किसी भी सूरत में ये मर्द के निका में नहीं आ सकती इसके बाद ने यह मसल लिखा है कि यहूदी या नसरानी जिसको हम कहते हैं कि जो वो यहूदी जो हजरत उज़ैर सलातम की उम्मत में से थे जो लोग जो उनको मानते थे और नसरानी जो हज़रत ईसा नसरानी जो है वो ईसाई भी कहलाते हैं यहूदी भी कहलाते हैं तो ये तमाम तमाम जो नसरानी यहूदी ईसाई तो इस तरह यानी जिसको हम कहते हैं अहल किताब कि जो तोरीत पर ईमान रखते हैं या इन पर जिसको आज हम बाइबल कहते हैं तो ये किताबें अगरचे अपनी सूरत में असल सूरत में मौजूद नहीं हैं लेकिन ये लोग ख़ुद को ईसा सलाम के पैरोक बताते हैं यानी ये कहते हैं कि हम ईसाई हैं ईसा सलाम को मानते हैं हैं और उनकी शरीयत पर अमल करते हैं या उनके दीन को फॉलो करते हैं और आज भी यानी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा जो है वो तादाद में ईसाई ही मौजूद हैं फिल वक्त अब तक और आने वाले कुछ सालों के अंदर माहरी कहते हैं कि 20, 30, 40 साल के बाद मुसलमान सबसे ज़्यादा हो जाएंगे और तेजी से इस्लाम फैल रहा है लोग मुसलमान हो रहे हैं अपने मजहब को छोड़कर मुसलमान होकर इस्लाम के दायरे में आ रहे हैं तो मुसलमानों की तादाद यूं बढ़ती जा रही है तो चंद ही सालों के बाद अल्लाह ने चाहा तो मुसलमान यानी इस्लाम सबसे बड़ा मज़हब होगा और इस वक्त तेज़ी से फैलने वाला सबसे बड़ा मज़हब इस्लाम ही है तो बहर के जो ईसाई कहलाते हैं ख़ुद को ईसा सलाम के दीन के पैरोकार बताते हैं तो वो अहल किताब हमारे नज़दीक कहलाते हैं तो जिस तरह हमारे नज़दीक अहल किताब का जबीहा खाना कि अगर वह अहल किताब बिसमिल्ला अल्ला कहकर अल्लाह का नाम लेकर वो ज़बहर करते हैं तो वो ज़बीहा उनका हमारे लिए हलाल है हम उनका वो वबाँ किया हुआ सकते हैं और इसी तरह जो है वो अगर औरत अहले किताब है किताबों में लिखा है कि यहूदिया और नसरानिया से मुसलमान का निकाह हो सकता है मगर करना नहीं चाहिए क्योंकि इसमें बड़े खराबियों के दरवाजे खुलते हैं बचना जरूरी है लेकिन बात जायज़ और नाजायज़ की है तो यहूदी या नसरानी औरत से मुसलमान आदमी का निकाह हो सकता है यानी वो जायज़ है हलाल है कोशिश ये करें कि उसको वो मुसलमान करें जिस तरह बहुत से लोग जो है वो बाहर मुल्कों में जाते हैं और वहाँ ईसाई औरतें हो, औरत होती हैं या और किसी मज़हब की औरत मिलती है तो उसको मुसलमान करते हैं और फिर उसके साथ वो निकाह करते हैं इसके बाद बात आ जाती है बद मजहब से निकाह करने की यानी एक मुसलमान है और एक दूसरा मुसलमान तो है लेकिन वो उसका मजहब बातिल है यानी उसके अकीदे ऐसे बातिल हैं कि जो कुफरियाँ हैं तो ऐसी सूरत में चूंकि कुफरी अकीदे हैं तो वह काफिर है और इस तरह काफिर होने की वजह से वह अहले किताब के जमन में नहीं आता बाहर वो मुसलमान भी कहलाता है खुद को लेकिन चूंकि उसके अकायद नज़रियात ऐसे हैं कि जो मुसलमानों के नज़रियातद तो तो के बिल्कुल बरक्स हैं खिलाफ हैं और उनसे मुसलमानों के अकीदों का नजरियात का वाज इनकाराया जाता है तो इस वजह से वो मुसलमान नहीं बल्कि वो हम मुसलमानों के नज़दीक वो मुर्तद कहलाते हैं तो मुसलमान होकर जो दीन इस्लाम के सही अकद से फिर जाए वो मुर्तद है या उसका वैसे कोई नजरिया बातिल हो न उसका कोई अकीदा फासिद हो तो इस वजह से फिर वो बद मजहब कहलाते हैं तो मुसलमान का बद मजहब से भी निकाह नहीं हो सकता इसके अलावा ने एक बात और ज़रूर लिखी है के जवाज़ उसी वक्त तक है यानी जो यहूदिया औरत या औरत से कि वो अपने उसी मजहब यहूदियत और नसरानियत पर हों लेकिन अगर वो सिर्फ़ नाम के यहूदी नसरानी हों और हकीकता उनका कुछ और ही मसला हो जैसे वो देहरिया कहलाएँ ख़ुद को नेचरी कहलाएँ जैसे आजकल के अमूमन जो नसरानी है नसारा है या ईसाई हैं यहूदी हैं उनका कोई जो है वो मजहब नहीं है वो तो यानी ऐसे ऐसे अकीदे यानी मुल्हिदाना सोच के लिबरल सोच के कि जिसमें जो है ख़ुदा तक का इनकार पाया जाता है तो ऐसे लोगों से जो है फिर वो ऐसी सूरत में यानी हकीकी जो सलाम का जो दीन है या जो दी यहूदी है यानी जिसको हम उज़ैराम का दीन या हजरत मूसा सलाम की तौरत का दिया हुआ दीन या जो जबूर के मुताबिक दाऊद पर जो शरीय उतरी उस दीन के मुताबिक बात सीधी सी है कि उसमें कम अज़ कम जो है वो अल्लाह का अल्लाह के किसी रसूल का कोई वाज इनकार ना पाया जाता हो तो ऐसी सूरत में फिर चूँकि वह अपने असल मजहब पर क़ायम हैं तब तो ऐसी औरत से निका हो सकता है लेकिन अगर वो नाम के नसरानी ईसाई हैं लेकिन काम उनके लिबरल वालों लिबरल सोच वालों के जैसे हैं या उनकी बिल्कुल ही सोच ऐसी है कि जिससे जो है वो अल्लाह की जात का इनकार पाया जाता है या वो देहरिया या नेचरी या कादियानी सोच के हामिल हों तो फिर ऐसी सूरत में ऐसी औरत से मुसलमान का निकाह नहीं हो सकता तो ये पाँचवा सबब था औरत के मर्द पर हराम होने का छठी सूरत जैसा कि मैंने जिक्र किया कि निकाह में होते हुए बंदी से निका करना कि कोई आज़ाद औरत निका में है और फिर बांदी से निका करना ये भी नाजायज़ है तो ये इस तरह ये एक तौर, तौर पर जिक्र हो गया सातवीं जो किस्म है हरमत बबजे तल्लु के गैर यानी ऐसी हरमत जो किसी और के ताल्लुक की वजह से वो इसके लिए साबित है मिसाल के तौर पर कोई औरत किसी आदमी के निका में है तो जाहिर सी बात है वो जो किसी और के निका में है उसके निकाँह में होते हुए फिर ये किसी और मर्द पर ये हराम है जब तक ये किसी और के निकाँह में है जब तक ये किसी और के अक़द में है उसकी रोजियत में है तो तब तक ये किसी भी मर्द पर दूसरे पर ये हराम है जब तक उस आदमी का इंतकाल नहीं हो जाता ये बेवा नहीं हो जाती बेवा होकर अपनी इद्दत नहीं गुजार लेती इद्दत ख़त्म नहीं कर लेती या वो आदमी उसको तलाक नहीं दे देता तब तक ये किसी और मर्द से निकाह नहीं कर सकती तो ये हरमत भी किसी और से ताल्लुक़ की वजह से हमेशा के लिए साबित रहती है यानी जब तक औरत किसी के निका में है तो जब तक वो किसी और मर्द से निकाह नहीं कर सकती आजकल हमारे माशरे में माजअल्ला ऐसा भी हो रहा है कि औरत किसी के निकाह में है और माजल्ला वो किसी दूसरे आदमी के मामले में लग गई और इस तरह अपने शोहर के निकाह में होते हुए माजल्ला ये बताती है कि मैं किसी के निका में नहीं हूँ या माजल्ला उसको छोड़ कर चली जाती है या वैसे ही अपने तौर पर ख़ुद को तलाक याफ्ता बताती है या ये कहती है कि वो मर गया है और इस तरह झूठ बोल कर हालांकि वो अभी उसके निकाह में होती है और यूं जो है वो किसी और मर्द से निकारा चाहती है तो याद रखिए कि इस तरह उस औरत को जब तक मालूम है तो वो सरा सरजानिया है और अगर उसके साथ निकाह करने वाले आदमी को भी मालूम हो तो फिर वो भी जिना का मरतकब होगा उस पर भी वो औरत हराम है वो जो है वो सरफ़ नजर करते हुए या ये कहते हैं कि कोई मसला नहीं किसी के निकाह में तो क्या हुआ ये उससे तो मोहब्बत नहीं करती या ये उसके साथ तो नहीं रहना चाहती ये मेरे साथ रहना चाहती है और इसको फिर मैं अपने निकाह में लेता हूँ वगैरह वगैरह इस तरह इसके कहने से कुछ भी नहीं होगा जो शरी हुकुम है शरीयत का हुक्म है वो यही है कि जब तक औरत किसी और के निकाह में है ये किसी और मर्द से फिर उस निका में होते हुए निकाह नहीं कर सकती तो इस तरह जो है ये भी हरमत साबित है आठवें नंबर पर है हरमत मतलक बदद यानी तादाद के हिसाब से भी जो है वो मर्द पर मिसाल के तौर पर उसके निकाह में बैक वक्त एक ही वक्त में चार औरतें अगर उसके में हैं तो अब चार औरतों के होते हुए जो उसके में हैं ज़िंदा हैं और में मौजूद हैं तो चार औरतों के होते हुए किसी पाँचवीं औरत को या और किसी भी औरत को ये में नहीं ले सकता यानी अगर चाहे वैसे उनसे निका हलाल हो सकता है लेकिन जब जब के इसके निका चार से कम हों तीन हों दो हों तो फिर तो ये किसी और औरत से निका कर सकता है लेकिन चार पूरी हो गई एक वक्त में मौजूद है तो अब जो है ये फिर किसी भी औरत यानी दुनिया की सारी औरतें इस पर हराम हैं उस वक्त तक जब तक इसके निकाह में चार मौजूद हैं हाँ अगर इसने किसी एक को तलाक़ दे दी तो अब जो है फिर ये किसी और से निकाह करके चार चौथी को ला सकता है या कोई मर गई तो फिर इस तरह यानी एक वक्त में चार से मर्द निकाह कर सकता है एक वक्त में चार औरतों को अपने निकाह में रख सकता है ये शरीय का हुक्म है उसको तादाद के अतबार से चार औरतें हलाल हैं एक वक्त में बार बार लफ्ज़ बोल रहा हूँ एक वक्त में और एक वक्त से मुराद ये कि बक वक्त उसके निकाह में मौजूद हों तो उस तरह वो चार से ज़्यादा नहीं रखता और अगर निकाह में चार से ज़्यादा वो यूं रखता है कि भाई अभी एक से निकाह किया दो से निकाह किया फिर उसके बाद तीस से चौथी से निका किया अब उसने किसी एक को तलाक दे दिया कोई एक मर गई तो तीन रह गई फिर किसी से निकाह कर लिया इस तरह फिर उनमें से किसी को तलाक दे दी या कोई मर गई फिर किसी और से निका कर लिया तो यूं तो ये छः सात आठ दस पंद्रह से निका कर ले, लेकिन एक वक्त में जो है वो चार को निका में रख सकता है तो इस तरह अदद के एतबार से इस पर चार से ज़्यादा औरतें एक वक्त में हराम है और नवी और आखिरी कस्म जो हरबत की है कि जो औरत हराम होती है वह है दूध का रिश्ता यानी रज़ाई रिश्ता रज़ात से जो रिश्ता हो जाता है तो उस रिश्ते के साबित हो जाने की वजह से भी औरत मर्द पर हराम हो जाती है जैसे किसी बच्चे ने किसी औरत का दूध पिया तो वो उसकी रज़ाई माँ हो गई अब ये उससे निकाह नहीं कर सकता ऐसे ही उस औरत की जो बेटियाँ हैं तो वह इस दूध पीने वाले बच्चे के लिए ऱाई बहनें हो गई और यूँ जो है वो अब ये उसकी जो बेटी हैं उनसे ये बच्चा निकाह नहीं कर सकता ऐसे ही इस औरत की जो माँ है वो इसकी रजाई नानी हो गई जो औरत की जो बहन ख़बे, है वो इसकी रजाई खाला हो गई तो इस तरह जितने रिश्ते इसके इस तरह नसब से हराम होते हैं इसी तरह इस पर बे, इस पर ये रजात की वजह से दूध पीने की वजह से इस पर ये रिश्ते हराम हो जाएंगे तो यह रजात की तफसल है बाकी तफस इनशाला रजात का अगला जो हमारा टॉपिक होगा अगले हफ्ते का वो रजात से मुतलिक तफ़ील है कि जो है वो किस तरह रजात साबित होती है क्यों होती है किसान किससे साबित होती है इन श्ला ये भी तफसल जिक्र किया जाएगा तो ये आ, नौ क़स्म की हरमतें हैं जिनको मैंने तफसल से ज़िक्र किया जिनमें खास तौर पर नसब की हरमत मुसाहरत यानी ससुराली रिश्ते की हरमत तीसरे नंबर पर जमा बेन अलमहार दो महरम को यानी दो बहनों को अपने निकाहे नहीं जमा कर सकता और हरमत बिलम्क है हरमत बिल शिरक है और इसी तरीके से पाँचवें छठे नंबर पर हरमत बतालिक बदद है की तादाद के हिसाब से और सातवें नंबर पर हरमत बातबार जो किसी और के साथ ताल्लुक है यानी किसी और के निका में होते हुए तो वो उस वजह से उससे निका नहीं कर सकता और इसी तरह से ये नवे नंबर पर जो है रज़ात की वजह से उस पर जो औरतें हराम होती हैं तो यूँ जो है वो किसी और की मनकूहा हो या उस पर शिरक़ की वजह से औरत हराम हो या तादाद की वजह से किसी और से ताल्लुक़ की वजह से या ससुराली रिश्ते की वजह से या नसब की वजह से या जमा बैन बैनमहर या आज़ाद औरत निका में होते हुए किसी और बंदी से वो निकाह नहीं कर सकता तो ये तमाम अकसाम हैं कि जिनकी वजह से मर्द पर औरतें हराम हो जाती हैं आखिर में एक बात और जिक्र करूँगा जो कि बहुत ज़्यादा अहम है और वह है हरमत मशाहरत का मामला कि मर्द जैसा कि मैंने शायद पिछले जो मैं भी ज़िक्र किया था कि अगर आदमी किसी भी औरत को बुरी नीयत के साथ अगर वो मस्क कर लेता है छू लेता है उसको टच कर लेता है बुरी नीयत के साथ और उस पर वो बुरी नीयत सवार हो जो समझदार हैं सब माशाल्लाह बड़े हज़रा बैठे हैं बालिग हज़रा हैं कि जब उस पर वो बुरी नीयत उस पर तारी हो वो ऐसी हालत में हो कि जिसमें उस पर हवस गालिब होती है तो ऐसी सूरत में बहालत शहवत अगर वो किसी भी औरत को छू लेता है तो अब ये उसके साथ हरमत मुसारत साबित कर लेता है यानी अब उस औरत की बेटियाँ या उस औरत की अगर कोई और मुतक़ा जैसे उसकी माँ या उसकी बहन ये इस मर्द पर हराम हो जाएंगी ये बड़ा नाजुक मसला है कि अगर आदमी ने किसी भी औरत को बुरी नीयत से छुआ और वो मामला उस पर तारी था और यूँ जो है फिर इसने उसको छू लिया तो ऐसी सूरत में इस पर उस औरत की जो मुतल़ा औरतें हैं उसकी यानी उस औरत से तो ये निकाह कर सकता है जिसको इसने छुआ लेकिन उसकी माँ उसकी बहन या उसकी बेटियाँ जैसे वो शादी शुदा बेटियों वाली है तो उसकी बेटियाँ इस पर हराम हो जाएंगी कल को अगर जो है ये उसकी बेटी से निकाह करने जाता है और या उसकी माँ से निकाह करता है या उसकी बहन से या उसकी खाला से या उसकी भतीजी से तो उनसे ये निकाह नहीं कर सकता ये उस पर हराम हो जाती हैं तो बड़ा ही बारीक मसला है हती कि यहाँ पर एक अहम और मसला जिक्र करता चलूँ आखिर में कि अगर आदमी ने मा मा ्लाह अपनी बेटी को बुरी नीयत से छू लिया बुरी नीयत से अगर आदमी ने अपनी बेटी को हाथ लगा लिया तो इसकी बीवी इस पर हमेशा के लिए हराम हो जाएगी ये भी मामला शरीय हुक्म है तो आप देखिए कि किस तरह कितना नाजुक मसला है और ये पुरफन दौर ऐसा दौर है कि जिसमें आप देखिए कि माज़ल्ला ऐसे भी घर हैं कि जिन्हों में जो है जहाँ जिन घरों में बेटियों की इज़्ज़तें बाप से भी महफूज़ नहीं हैं माज़ल्ला तो अगर माज़ल्ला अस्तग़फ़िरुल्लाह अगर कोई बाप अपनी बेटी को बुरी नीयत से बहालत शहवत अगर छूता है हत्ता कि वल्ला ने यहाँ तक भी मसाला लिखा है कि ग़लती से भी ऐसा हुआ तो भी उसकी बीवी उस पर हमेशा के लिए हराम हो जाएगी यानी वो अब उसके साथ नहीं रह सकता क्योंकि उसकी हरमत मसारत साबित हो जाएगी तो इसलिए इस मसले को जहन में रखिए और जिन घरों के अंदर लड़ाई झगड़े होते हैं या जिन घरों के अंदर माजल्ला औलाद नाफरमान होती है या और जो भी मस मसले मसाइल होते हैं बसाओकत एक वजह ये भी होती है कि उस घर के अंदर नाजायज़ रिश्ते के साथ लोग रह रहे होते हैं कि इस तरह हरमत साबित हो गई लेकिन वो रह रहा है या बसावत लोगों को तलाक़ का मसला पता नहीं होता वो तलाक़ दे चुके होते हैं तलाक हो चुकी होती है पता नहीं है रह रहे हैं साथ तो इस तरह घर के अंदर जो बदमजगी नाचाक चाक की बसावकात ऐसे मामला सामने आते हैं तो उसकी एक वजह उलमा ने यह भी लिखी है और एक वजह ने यह भी बयान की है कि कहाँ जहाँ जिस घर के अंदर रिस्क में बेबरकती होती है तो बस अवात उसकी भी एक वजह यह होती है कि वो किसी ना किसी नाजायज़ मामले को घर में रख कर यानी करके और वो फिर वो मामला करने के बाद वो रह रहा होता है और इस तरह उसके घर के अंदर रज़् की बरकत ख़त्म हो जाती है उसके घर से रिज़ उठा लिया जाता है तो इन मामला को शरयी मामला को ज़रूर जहन में रखें इसके मतलब अगर आपके सवाल हों तो आप परसों इतवार वाले दिन होने वाले से में जरूर सवालत पूछ सकते हैं या अभी दर्श के बाद भी आप कोई भी बात पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं अल्लाह करीम हम सबको ये बातें याद रखने और ये फ़र्ज़ अहम मामला अहम अहकाम हमें याद रखते हुए समझते हुए इन्हें दूसरों तक पहुँचाने दूसरों को सिखाने की अल्लाह ताली हमें तोफ़ी कता फरमाए आखिर में एक बात ये अर्ज़ करूँ कि आप तकरीबन 20, 30, 40 लोग बैठे हैं लेकिन हमारे पास नमाज़ पढ़ने वाले तकरीबन 100, डेढ़ सौ लोग आते हैं नमाज नमाजी आते हैं यानी मुझे ऐसा लगता है शायद उनको सारे मसले आते हैं इसलिए उनको दीन सीखने की ज़रूरत ही नहीं है तो मैं इन श्रा आइंदा जो मैं तो मैं यह बाकायदा ऐलान करूँगा चले जाते हैं जबकि किसी की शरी मजबूरी ना हो तो जो हजरा चले जाते हैं माशाला वो इतना दीन का इल्म रखते हैं तो उन, उनको सीखने की जरूरत नहीं है तो ये जो है वो बड़ी आ, अफसोसनाक बात है कि लोग जो है वो पंद्रह बीस मिनट भी ये शरी मसाइल सीखने के लिए नहीं निकालते तो ऐसे लोगों को सोचना चाहिए कि आ, अगर किसी और मस्जिद के अंदर और किसी जगह पर जिस तरह अब इस दौर के अंदर जैसे दावत इस्लामी घर घर पहुँच कर जो है वो दीन की दावत दे रही है दर्ज कर रही है कुरान पढ़ा रही है बच्चों को पढ़ा रहे हैं बच्चों को आलिम बना रहे हैं हाफिज बना रहे हैं इज्तम हो रहे हैं तावीज़ा दिए जा रहे हैं मदनी क्लिनिक खोले गए हैं मुफ्त इलाज किया जा रहा है मुफ्त तावीज़ा मतलब पता नहीं क्या कुछ जावते इस्लामी कुछ कर रही है लेकिन उसके बावजूद भी ऐसे बदबकत और ऐसे महरूम लोग हैं कि जो अब भी उन लोगों से फ़ायदा नहीं उठाते तो ऐसे लोगों को कहा जाएगा ना कि बदबक़्त हैं कि जिनको जो है वो हर चीज़ की सहूलत मैसर है घर के अंदर मदनी चैनल की सूरत में बैठ कर वो कौन सा पैसे लेकर या जो अपने जो उनके मुबलग़ी हैं या जो भी वो बयान करते हैं तो उनको पैसे थोड़ी देते हैं वो वो फीस शबीला अल्लाह की ऱा के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं और दुनिया के अंदर ये पैगाम आम कर रहे हैं लेकिन ऐसे भी लोग हैं कि जो घर के अंदर सिर्फ एक बटन दबाकर फिल्में देख लेंगे गाने सुन लेंगे लेकिन अफसोस की बात है दीनी चैनल खोलने की उनको तोफ़ी नहीं होगी तो ऐसे लोगों को मैं यही कहूँगा कि बद वक्त हैं कि जिनके घर में आ, यानी जिसको हम कहते हैं कि एक होता प्यासा कुएं के पास जाता है कि कुआं प्यासे का तो अब तो ये दौर आ गया कि कुआं प्यासे के पास चल कर आ रहा है लेकिन फिर भी लोग जो है वो अपनी प्यास बुझाने के लिए तैयार नहीं तो फिर ऐसे लोग जो है वो अपनी दुनिया भी जो है वो देखें कि उनकी दुनिया में क्या हालत होती जा रही है किस तरह वो दीन से दूरी होने की वजह से अपने घर के अंदर औलाद की नाफरमानी का बीवी की नाफरमानी के शिकार हैं और इस तरह घर के अंदर बदमजगी वजह क्या है कि दीन को घर में नहीं ला रहे ना सीख सीख रहे ना सिखा रहे बस कमाने की धुन है कमाएंगे और बस और नमाज़ पढ़कर कर गोया ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा हम पर यानी किसी और पर एहसान किया है हालांकि जैसे जैसी वो नमाज़ पढ़ते हैं वो भी उनको अगर पूछा जाए तो उनको नमाज भी सही से पढ़नी नहीं आती होगी तो इसलिए अब इसी तरह आप किसी और मस्जिद के अंदर या वैसे आप किसी मस्जिद में कोई इमाम साहब ऐसा हो यानी जो पढ़ाए नमाज़ और चला जाए और पढ़ाए और नमाज़ फिर वही हज़रा जो चले जाते हैं ना उठ जो चले जाते हैं उठ कर वही कहेंगे इमाम साहब तो वक्त ही नहीं देते वक्त ही नहीं इनके पास तो सिखाने का और ये तो बस मसल से हुजरा और हुजरे से मसल्ला लेकिन जो सिखा रहा है तो अब उनके पास बैठने का वक्त नहीं है तो ऐसे लोग जो है वो सिर्फ़ बातें बनाने के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा तैयार रहते हैं तो उनको इन शाला में पैगाम ये दूँगा जुमे जुमे में भी और आइंदा जुमे के दिन ईशा की नमाज के बाद भी तो आपसे अर्ज़ है कि आप खुदारा नेकी की दावत आम किया करें अपने साथ बैठे हुए नमाजी नमाज़ पढ़ने वाले को हाथ पकड़ कर ज़रा कह कर बैठा लिया करें कि जी पंद्रह बीस मिनट का दर्स होता है और फर्ज़ बातें जो आपको कोई नहीं बताता ना आपने ये पहले बातें सुनी होंगी और ना आपको इस तरह कहीं आसानी से सुनने को मिलेंगी तो ये अगर आपको बताई जा रही हैं तो अल्लाह के वास्ते कि आप लोग बैठ सीखा करें और सिखाया करें अपने में बताया करें जाकर ताकि जो है ये पैगाम आम हो अल्लाह करीम हम सबको अमल करने की तोहफी कथा फरमाए अल्लाह सईद